आखिरकार मूवीज के अंदर साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं। नंबर 1, आपने मूवीज के अंदर घोड़े की दौड़ने की आवाज तो सुनी होगी। असल में वो घोड़े की रियल आवाज नहीं होती है, वो तो सिर्फ एक कोकोनेट की मदद से बनाई जाती है। नंबर 2, आपने मूवीज के अंदर एक इमोशनल सीन में बारिश की आवाज तो सुनी होगी। असल में वो बारिश की रियल आवाज नहीं होती है, वो तो एक चिकन के टुकड़े को तेल में फ्राई किया जाता है, कुछ इस तरह। नंबर 3, और आपने मूवीज के अंदर हेलीकॉप्टर की आवाज तो सुनी होगी। जब हेलीकॉप्टर उड़ता है तो आपको असल में रियल लगता है, लेकिन वो आवाज रियल नहीं होती है, वो तो एक बैलून की मदद से बनाई जाती है, कुछ इस तरह। नहीं, सोचिए मत, सब्सक्राइब कीजिए।